जैसे कि देख सकते हैं टीवीएस अपाची 230 है। इसका सेल्फ मारने पर आवाज़ आता है कट कट कड़कड़ाहट की। तो इसमें चलिए दिखाते हैं। अक्सर टीवीएस गाड़ी में आता है, अगर आपने सेल्फ मारने पर कड़कड़ाहट की आवाज़ आती है तो आप चलिए दिखाते हैं क्या करना है। देख सकते हैं जैसे कि देख सकते हैं दोस्तों, हमारा वन में बोल्ट ढीला है। तीनों चेक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा तीनों वन वे बोल्ट ढीला है, इसी वजह से सेल्फ मारने पर कड़कड़ाहट की आवाज़ आती है। देख सकते हैं आप। तो चलिए इसको टाइट करते हैं। अगर दोस्तों आपके पास टीवीएस की कोई भी गाड़ी है सेल्फ स्टार्ट, तो अगर कट कट कड़कड़ाहट की आवाज़ आती है सेल्फ मारने के बाद, तो आप तीनों बोल्ट वन वे का चेक करवाइए, नहीं तो वरना खुलने के बाद आपका मैग्नेट कॉइल जाएगा, 2 से 2.5 हज़ार खर्चा आएगा। तो आप जाके पहले उसको चेक करवा लीजिएगा। बोल्ट आपका टाइट कराने से आपका पैसा बच जाता, तो हमारा वीडियो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा।